अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल टेक स्क्वाड। तो आज हम आपके लिए लाए हैं इन्फिनिक्स हॉट 8 की अनबॉक्सिंग, जिसकी बहुत ज़्यादा लोग डिमांड कर रहे थे और ये बहुत पॉपुलर हुआ है आजकल। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है इसका टिपिकल सा बॉक्स, बहुत प्यारा कलर है इस बॉक्स का। तो ये इस बॉक्स की फ्रंट साइड है, इस पे हॉट 8 लिखा हुआ है बहुत बड़ा सा। ये इस बॉक्स के देख लें आप जूम करके। ये राइट साइड है इसकी, इस पे भी हॉट 8 लिखा हुआ है। ये लेफ़्ट साइड है इसकी, इस पे भी हॉट 8 लिखा हुआ है। इसके फ्रंट साइड पे लिखा है 4G LTE और 32GB मेमोरी। फाइल्स को ये सपोर्ट करता है और ये हॉट 8 लिखा हुआ है। ठीक है जी, ये इसकी बॉटम है, इस पे इसका IMEI वगैरह और कलर वगैरह लिखा हुआ है। तो अभी फोकस हमारा ख़राब है कैमरे का, आपको नज़र नहीं आ रहा सही। तो ये इसकी बैक साइड है, बैक साइड की आपको पिक्चर दिखाएंगे जूम करके। ये इसकी जी 32GB मेमोरी, 2GB रैम, 5000 mAh बैटरी, एंड्रॉयड 9 पाई, 8 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा, 13 मेगापिक्सल 2 मेगापिक्सल और क्यूब विजय कैमरा, 4G LTE सपोर्टेड, 6.6 इंच स्क्रीन, एंड्रॉयड 9 पाई, फेस अनलॉक, डायरेक्ट साउंड मोड, ट्रिपल रियल कैमरा, वाटर ड्रॉप डिस्प्ले और लिखा हुआ जी 4 डे बैटरी लाइफ एंड फास्ट चार्ज।